वाह, मेरे पास इतने सारे खिलौने निकल गए। ओ वाह, मेरे को ये डॉल मिला। पर लेकिन ये तो बंधी हुई है, इसे आजाद करवाना पड़ेगा। वाह, इतने सारे खिलौने, इतने सारे जहाज। चार चार जहाज है हमारे पास। 2 गाड़ियां हैं और साथ में और 4 गाड़ियां हैं। तो चलो इसको हम खोलते हैं। और फाइनली यहाँ पे मैंने भी इस डॉल को आजाद करवा लिया हूँ। ये हमारी डॉल आजाद हो गई। ये बहुत प्यारी डॉल है ये। और हमने इतने सारे गिफ्ट को खोल दिया है। तो चलो गिफ्ट को निकाल कर इन सबको बाहर रख चलो हम देते इस हैं। कचरे को थोड़ा साइड में कर देते हैं। डॉल को यहाँ पे हम खड़ा कर देते हैं। तो अब इसका कोई काम नहीं है, तो इसको हम इधर रख देते हैं। और ये देख सकते हैं व्हाइट कार। अब चलो हम इसको खोलते हैं, देखते इसमें क्या है। ये बहुत ही प्यारा लग रहा है बॉक्स में से। तो इतने सारे हमारे पास जहाज ही जहाज है, 4 4 जहाज। और इसको कलर के साथ ये तो पक ही नहीं रहा। वाह, कितना प्यारा लग रहा है नजारा, आप देख सकते हैं। अब इसके साथ हम खेलेंगे। ये मेरे से फट नहीं रहा। तो ये यहाँ पे है। इसे यहाँ से हम फाड़ देते हैं। देखते हैं इसमें क्या निकलता है इससे। ओ, इसमें तो स्पाइडरमैन है जो कि ढोल बजा रहा है। ये बहुत ही प्यारा है। चलो हम इससे इस कार की रेस करवाते हैं, देखते हैं किसमें कितना दम है। ओ वाह, ये तो चल भी रहा है अपने आप। ओ, ये एरोप्लेन को ठोक दिया। चलो हम इसको बजाते हैं। तो चलो अब हम कार की रेस करवाएंगे। देखते हैं एरोप्लेन पे क्या हो पाएगा। तो देखते हैं इसको टक्कर लगाकर। ये टक्कर लग गया, इसको भी देखते हैं लगाकर। ये स्पाइडरमैन तो ढोल बजा रहा है। ये तो बहुत ज्यादा ही दूर चला गया कुछ। चलो एरोप्लेन को उड़ाते हैं। ये चल की नहीं रहा, लग रहा है इसका टायर पंचर हो गया है। तो ये एरोप्लेन हमारा उड़ने के लिए तैयार है, ये चल दिया। ये गाड़ी चल भी नहीं रही है, इसका भी लग रहा है थोड़ा सा कुछ खराब है। और ये गाड़ी हमारी बहुत रफ्तार से चलती है, ये देखो। ये ढोल बजाओ भाई, तुम्हें ढोल के पैसे मिले हैं। और ये भी कुछ ज्यादा रफ्तार से चल रही है। ये हमारा जहाज उड़ जाएगा। ये हमारी रेड कार, इसे ठोक दिया। ये हमारी गाड़ी गई। ये लाल वाली गाड़ी गई। ये ठुक गई। ये मेरी गाड़ी गई। देखते हैं इस गाड़ी से क्या होता है। यो, ये तो साइड से भाग रही है, लग रहा है इसे कैमरे से शर्म आता है। और ये मेरी गाड़ी गई बहुत ही ज्यादा रफ्तार में। मेरी भी गाड़ी कुछ कम नहीं है। अब एक साथ हम 2 गाड़ियों की रेस करवाएंगे। इन 2 गाड़ियों की देखते हैं क्या ये बच पाएगा। देखते हैं कौन जीतेगा। ओ, वो जीत गई। अब इन 2 गाड़ियों की रेस करवाएंगे अब। तो लग रहा है इसका पहिया खराब है। ये लाल वाली जीत गई। तो ये यहाँ ये टक्कर मारा जहाज को। हम जहाज को भी उड़ा कर देखेंगे एक बार। अब चलो हम इसको स्पाइडरमैन को ठोकते हैं, देखते हैं इसमें कितना दम है। ये स्पाइडरमैन तुम बीच में आ जाओ, अब तुम्हें हम ठोकेंगे। देखते हैं स्पाइडरमैन झेल पाएगा या नहीं। ढोल नहीं बजा रहे हो। ये ढोल बजाना शुरू करो। ये ढोल बजेगा। ये एरोप्लेन से तुम बच गए, अभी नहीं बचोगे। ये चल दे एरोप्लेन या धूम। चलो हम इसको लाल वाली गाड़ी से टक्कर मारेंगे। अब चलो व्हाइट वाली गाड़ी से मारते हैं। ये लग गया। इसको दोबारा कोशिश करेंगे। ये लो। ये गलती से इस एरोप्लेन ने इस डोल को ठोक दिया।
ये तुम भी जाओ जहाज जाओ। अभी भी ढंग से नहीं बजा रहा, बहुत घटिया स्पाइडरमैन है ये तो। ये जाओ जहाज तुम जाओ।